यह अर्थक्वेक प्रूफ बेड जिससे भूकंप के दौरान व्यक्ति को सुरक्षित रखने के लिए डिजाइन किया गया है। जैसे ही भूकंप का झटका या वाइब्रेशन महसूस होता है तो यह बेड 1 सेकंड के अंदर व्यक्ति को अपने भीतर लॉक कर लेता है, जिससे गिरती हुई चीज जैसे छत दीवार से सुरक्षित रह सके। इसका इन्वेंशन 2010 में एक चीन का इन्वेंटर ने डिजाइन किया था। इसके अंदर खाने पीने का सामान, ऑक्सीजन सिलेंडर और टॉर्च जैसी जरूरी चीज भी रहती है, जिससे बचाव दल को आने तक व्यक्ति सुरक्षित रह सके।